जब भी आप रेल से ट्रैवलिंग करते हैं तब आपने रेल ट्रैक के साइड पर ऐसा कॉन्क्रीट से बना बॉक्स ज़रूर देखा होगा। दरअसल इसे रिफ्यूज़ इंडिकेटर या ट्रॉली रिफ्यूजेस भी कहा जाता है। जब भी रेल की पटरी का काम चलता है, मरम्मत चलती है, तब हमारे मजदूर भाई अपना सामान लेकर इस रेल पटरी पर पहुंच जाते हैं। रेल पटरी पर काम करते समय अगर रेल आ जाती है तो वो हमारे मजदूर लोग उस रेल पटरी से उनके ट्रॉली, मोटर, औजारे आदि निकाल कर इस ट्रॉली रिफ्यूजेस में रख देते हैं। वहाँ उनका सामान सुरक्षित रहता है। ये ट्रॉली रिफ्यूजेस हर 1 किलोमीटर पर लगाए जाते हैं। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेशन में ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।